देख लो इस जगह से हल्की से आगे जगह पे भी नहीं जा पा रहा, इसकी ये कंडीशन हो गई। और अपन इसको अभी कोई भी दवाई दे दे, अपन कुछ भी कर सकते हैं, इसके अंदर वो बैक्टीरिया आ गया, फिर टाइम बाद ये सांस छोड़ देगा। हाँ पगा बीमारी पे क्या पगा में लगवा लिया ये मैं उड़ी जो ना बता रहा हूँ। आ दे पग झम देख रहा